Good morning, kids. Today we are going to learn how to write numbers in words. First of all, you should know the spelling of each figure or digit. आपको numbers के spelling आने चाहिए, otherwise you won't be able to write in words. Right? Hope so. आपको सब numbers आते होंगे. Now see, this exercise is on page number 23, question number 3 in workbook. Question number 1 and 2, जो pictures देख के आपको answer लिखने हैं वो, that you will do it yourself. Tomorrow, I will send the answer of that both the question, question number 1 and 2. कल मैं उसके answers भेजूँगा, आज try करो अपने आप करने का, okay? Because it just a revision ही है जो आप पढ़ चुके हो सेकंड स्टैंडर्ड में. राइट, नाउ सी हाउ टू राइट नंबर्स इन वर्ड्स. फर्स्ट ऑफ ऑल यू शुड नो द प्लेस वैल्यू ऑफ ईच डिजिट इन अ गिवन नंबर. आपको नंबर्स में डिजिट की प्लेस वैल्यू पता होनी चाहिए. नाउ हियर आई हैव रिटन थ्री डिजिट. एक नंबर है जिसकी थ्री डिजिट है. फोर इज एट वंस प्लेस, 7 is at tens place and 1 is at 100 place. Okay, so 1 is at 100 place. So I will read it 100. Why? Because 1 is at 100 place. So first we'll write 100. Right. Then 7, 7 is at tens place, तो उसकी प्लेस होगी 70, right? So we will write ही then next 70. And last 4 is at ones place. Ones की प्लेस पे जो डिजिट होती है वही खुद उसकी प्लेस वैल्यू. So 4 will remain as it. तो last we'll write 4. F O U R. So answer will be 174. Understood? Now see the next number. 105 means 105. 5 is at ones place. Tens के place पे 0 है. जिस place पे 0 आता है that you will leave, वो आपको place की value लिखनी ही नहीं है, leave it. And 1 is at 100 place. So again 1 is at 100th place. What we will write here? 100. Very good. 100. Now 10th ke place pe to 0. So leave it. Kuch mat karo. Usse chhod do. And go directly on 1's place. What is there at 1's place? 5. So you will write directly 5. Got it? Now see the next. 6 at 1's place, 4 is at 10's place and 2 is at 100 place. 2 to 100 place pe, so what we'll write first? 2 100 chalo 4 10's ke place pe, to uske place value kitni hogi? 40. Right, so next will be 40 and 6 is at 1's place, so its place value hogi as it is 6. 46. So understood how to write? This one is your homework, page number 23, question number 3 in your workbook. You have to do it yourself. Okay, now see, next, write in figure. Figure means words में दी है, आपको उसको numbers में लिखना है. First thing, जब भी आपको words में से figure में लिखना, तो आपको ये पता होना चाहिए, remember this, जब 100 आए तब, उस नंबर में 3 डिजिट होनी ही चाहिए. सपोज कि 146,
तो 146 में कितने डिजिट होंगे? 3 डिजिट होंगे. इफ इट इज टेंस तो देर शुड बी 2 डिजिट, और 1 में 1 डिजिट, दैट इज ओके. सो 100 आए तब टोटल कितने डिजिट होने चाहिए आपके नंबर में? देर शुड बी 3 डिजिट, अदरवाइज योर आंसर विल बी रॉन्ग. ओके, नाउ विल स्टार्ट विथ एन एग्जाम्पल. नाउ सी, 149. देखो 100 आया, मीन्स देर शुड बी 3 डिजिट. जो नंबर बनेगा वो 3 डिजिट का बनेगा, राइट? सो 100 मतलब 1 कौन से प्लेस पे होगा? 100 पे. सो विल राइट हियर 1 इज एट 100. देन 40 मीन्स इट विल बी ऑन 10th प्लेस. सो व्हाट यू राइट हियर? 4. एंड लास्ट इट इज 9. सो देर यू विल राइट at once place 9. So 149. Understood? Now see the next number, 126. 100 I phir se dekho, means there should be how many digit? There should be 3 digit in the answer. Okay, so 100, so what you'll write here? 100 place you'll write 1. Then how much? 20. So it should be at 10th place. So 2. And last 6. 6 is at 1's place. 126. Now see next. 103. So first decide how many digits it should have. It should have 3 digits. Because 100 is the highest place value. और 100 में 3 डिजिट होनी ही चाहिए. तो 100 मीन्स यू विल राइट हियर 1. 100 के बाद आनी चाहिए 10th की प्लेस, जैसे यहाँ पे 20 था, 40 था, राइट? बट हियर नथिंग इज देयर, कुछ भी नहीं है, मीन्स 10th की प्लेस खाली है. ओके, सो देयर यू विल राइट 0, बिकॉज कुछ भी दिया नहीं है इसीलिए. एंड लास्ट 3 विच इज एट 1's प्लेस, सो यू विल राइट हियर 3. The answer is 103. Hope you all have understood. This is your homework, page number 24, question number 4. If you are having doubt, just message me on WhatsApp. I will try my best to clear it. Okay, now we will see the next topic, that is expanded form. Expand. What do you mean by expand? Expand means किसी चीज को बड़ा करना. Expand. Okay. The meaning of expand. Writing the number means number लिखना है as the addition of the place value of its digit. हमें जो नंबर दिया है उसकी प्लेस वैल्यू को लिखना है हर एक डिजिट की, एंड देन वी हैव टू एड इट, दैट इज कॉल्ड एक्सपांड. नाउ सी, आई हैव रिटेन हियर वन नंबर, द नंबर इज, नाउ पुट इट अकॉर्डिंग टू इट प्लेस वैल्यू. विल स्टार्ट फ्रॉम हियर, 3 इज एट 1's प्लेस, देन 4 इज एट 10's प्लेस, एंड 2 इज एट 100 प्लेस. ओके, so we have arranged the digits according to its place. 3 1's place पे है, 4 10's के प्लेस पे है, और 200 के प्लेस पे है. I had already explained what is place value, huh? So we'll start with this number. फिर से बोल रहा हूँ, 1's के प्लेस पे जो नंबर होता है वो खुद ही उसकी प्लेस वैल्यू होता है 3. तो प्लेस वैल्यू ऑफ 3 विल बी एज इट इज. नाउ विल मूव ऑन 10's प्लेस, मतलब यहाँ पे 10 4 टाइम होते हैं, मीन्स 10 4 बार करेंगे तो विल गेट 40. और एल्स आप ऐसे भी याद रख सकते हो कि 10 में 1 0 आता है, तो यहाँ पे जो नंबर दिया है उसके पीछे एक 0 आएगा. इट विल बी द प्लेस वैल्यू ऑफ दैट गिवन डिजिट. सो द प्लेस वैल्यू ऑफ 4 इज य 40. नाउ 2 इज एट 100 प्लेस, मीन्स यहाँ पे 2 बार 100, so its place value will be 2.
और 100 में कितने जीरो है? तो देर आर टू जीरोस, सो 200 इज द प्लेस वैल्यू. और एल्स वन मोर वे इज देयर कि 4 है, 4 के बाद कितने डिजिट है? 1, सो एक जीरो आएगा. ऐसे भी आप याद रख सकते हो. 2, आफ्टर 2 हाउ मेनी डिजिट आर देयर? 1, 2, सो वी हैव टू पुट 2 0. ऐसे भी आप याद रख सकते हो, और यू कैन चेक योर आंसर लाइक दिस, ऐसे चेक कर सकते हो. नाउ एज पर द डेफिनेशन वी हैव टू ऐड द प्लेस वैल्यू. विल स्टार्ट फ्रॉम हायर प्लेस, तो हायर प्लेस वैल्यू इज 200. सो फर्स्ट विल राइट 200 प्लस 40 प्लस 3. यू कैन राइट लाइक दिस, और एल्स यू कैन राइट लाइक दिस ऑल्सो. 2 इज एट विच प्लेस? 100 प्लेस. सो 2 हंड्रेड्स प्लस 4 इज एट विच प्लेस? टेंस. 4 टेंस प्लस 3 इज एट विच प्लेस? वंस. सो 3 वंस. गॉट इट? होप सो यू ऑल हैव अंडरस्टूड द टॉपिक ऑफ एक्सपांडेड नोटेशन, और वी कैन कॉल इट एट एक्सपांडेड फॉर्म ऑल्सो. नाउ यू हैव टू डू दिस होमवर्क, क्वेश्चन नंबर 5, पेज नंबर 24 इन वर्कबुक. यू हैव टू डू ऑल द एक्सरसाइज क्वेश्चन नंबर 3, 4, and 5. टुमोरो आई विल सेंड द आंसर की ऑफ इट एंड देन चेक इट. ओके, बाय. Take care.